आखिर कौन है यह रामायण काल के 7 लोग जो आज भी पृथ्वी पर जीवित है? आप देख रहे हैं द धार्मिक रहस्य। चलिए अब करते हैं ज्ञान की बात। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंचे। मैं आपसे कहूं कि आप लोग सुनते पढ़ते और देखते आ रहे हैं, वह लोग आखिरी पृथ्वी पर जिंदा है। शायद आपको यकीन ना आए कि जिनको हम किताबों और टीवी पर देखते आए हैं वह आज भी जीवित है। जिनमें सबसे पहले नाम है हनुमान जी का, जो महादेव के 11वीं रुद्र अवतार है। महाबली हनुमान जी को अमरता का वरदान उनको माता सीता ने दिया था। यह बात तब की है जब माता सीता का ढूंढने लंका में गए तो उनको माता सीता कहीं पर नहीं मिली, तो उन्होंने उनको मृत समझा। फिर उनको याद आया श्री राम का सम्मान, फिर पुनः उन्होंने माता सीता की खोज फिर से प्रारंभ की। वही माता सीता से उनकी मुलाकात अशोक वाटिका में हुई थी। कहा जाता है कि वहीं पर अमरता का वरदान माता सीता ने महाबली हनुमान जी को दिया था। वहीं महाभारत में भी इनका जिक्र आता है, जहां उन्होंने ने भीम का घमंड तोड़ा, और वहीं युद्ध में कृष्ण भगवान के कहने पर उन्होंने अर्जुन की सहायता की। उनके रथ के ध्वज पर विराजमान हो गए हनुमान जी के कारण अर्जुन का रथ युद्ध भूमि पर देता रहा। वही कहा जाता है कि कलयुग में कल्कि भगवान का साथ देंगे। दूसरे नंबर पर आते हैं काकभूषणी, जो रामायण काल की वे दूसरे शख्स है जो आज भी पृथ्वी पर जीवित है। सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि काकभूषणी को शराब उनके गुरु लोमश ऋषि के कारण वहां कागे में परिवर्तन हो गए थे। जब लोमश ऋषि को अपने शराब पर पछतावा हुआ तो उन्होंने काकभूषणी जी को बुलाया और शराब से मुक्त होने का राम मंत्र भी दिए और इच्छा मृत्यु का वरदान भी दिया था। दोस्तों, कहा जाता है कि काकभूषणी ऐसे शख्स थे जिन्होंने 11 बार रामायण और 16 बार महाभारत देखी थी और वह कलयुग तक जीवित रहेंगे। वहीं तीसरे नंबर पर है विभीषण। हनुमान जी के अलावा रावण के छोटे भाई विभीषण को भी अमरता का वरदान मिला हुआ है। वही विभीषण को अमरता का वरदान स्वयं प्रभु श्री राम ने ही दिया था। कहा जाता है कि रावण वध के बाद श्री राम ने लंका का राजा घोषित कर राज्य अभिषेक किया था, क्योंकि स्वयं श्री राम की सहायता की थी। श्री राम को लंका की चढ़ाई करते समय विभीषण ने ही मदद की थी। वही कहा जाता है कि आज भी वह पृथ्वी पर हिमालय की गुफाओं में ध्यान में बैठे हैं और स्वयं कल्कि अवतार का इंतजार कर रहे हैं। और वही चौथे नंबर पर है लोमश ऋषि जी है। काकभूषणी जी को शराब देने वाले उनके गुरु लोमश ऋषि को भी अमरता का वरदान मिला हुआ है। लोमश ऋषि परम तपस्वी वे विद्वान थे। पुराणों में भी अमर होने का लेख मिलता है। वहीं हिंदू महाकाव्य के अनुसार पांडवों के ज्येष्ठ भ्राता युधिष्ठिर तीर्थ यात्रा में भी उनके साथ भी गए थे और सारे तीर्थों का वृतांत बताया था। दोस्तों, मैं आपको यह भी बता दूं कि उनके अमर होने का वरदान स्वयं भगवान शिव से मिला था। लोमश ऋषि की मृत्यु उनकी इच्छा के अनुसार हो सकती है। कहा जाता है कि आज भी वह जीवित है। कि 5वें नंबर पर है जामवंत जी। विभीषण के अलावा अग्नि के पुत्र जामवंत जी को भी भगवान श्री राम ने ही अमरता का वरदान दिया था। माना जाता है देव संग्राम में देव की सहायता के लिए जामवंत जी का जन्म अग्नि के पुत्र के रूप में हुआ था। उनकी माता एक गांधारी कन्या थी और सतयुग में जामवंत जी का जन्म हुआ था। जामवंत जी एकमात्र ऐसे रीच थे जिन्होंने सतयुग, त्रेता युग, दुरुपयुग और अब कलयुग भी देखेंगे। वही उनका जिगर समुद्र मंथन में देवों के सहायता सतयुग के दौरान की, वही त्रेतायुग में भगवान श्री राम के साथ मिलकर रावण की सेना का संहार किया। दुरुपयुग में स्वयं श्री कृष्ण से युद्ध लड़ा था और अब कलयुग के दौरान कल्कि अवतार का इंतजार कर रहे हैं ताकि उनकी सहायता कली पुरुष को हराने में सहायता कर सके। अगली श्रेणी में है राजा मुचकुंद। मांधाता के पुत्र मुचकुंद त्रेता युग में एक इच्छुक वंश के राजा थे। मुचकुंद की पुत्री का नाम शशिभागा था। हिंदू धर्म के शास्त्रों में मिलने वाले ग्रंथों के अनुसार देवताओं के बुलाने पर देव और दानव की लड़ाई में राजा मुचकुंद ने देवताओं का साथ दिया। इसके चलते देवताओं की विजय हुई। विजय होने की प्रशंसा में देवराज इंद्र ने मुचकुंद से वरदान मांगने की मांग की। राजा मुचकुंद दोबारा पृथ्वी लोक पर जाने की मांग की। तब इंद्र ने बताया कि पृथ्वी और देवलोक में समय का बेहद अंतर होता है, जिस कारण आप पृथ्वी पर वह समय नहीं रहा। तो राजा मुचकुंद ने देवराज इंद्र से कहा, मुझे सोना है। आज भी पृथ्वी पर जीवित है और गुफा में सोए हुए हैं। वही आखिरी नाम है भगवान परशुराम जी का। भगवान विष्णु जी के छठे अवतार परशुराम जी के बारे में हर कोई जानता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि आज भी जीवित है। त्रेतायुग से द्रोपयुग परशुराम जी के लाखों शिष्य थे। आपने रामायण के अलावा उनका जिक्र महाभारत में भी आता है। कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने कलयुग के अंत तक जीतने का वरदान दिया था। ऐसी मानता है कि भगवान परशुराम भगवान विष्णु के अंतिम और 10वें अवतार यानी कि कल्कि अवतार के साथ पर प्रस्तुत रहेंगे और उनको शिक्षा प्रदान करेंगे। तो दोस्तों, यह थे रामायण काल के 7 लोग जो आज भी पृथ्वी पर जीवित है।
और कलयुग के अंत में स्वयं कल्कि अवतार की सहायता करेंगे और कलिपुरुष का अंत करेंगे। तो दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी? अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखें। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुँचे। आप देखते रहिए द धार्मिक रहस्य।